ढाका में सुपुर्द खाक किया गया उस्मान हादी, यूनुस समेत लाखों की भीड़ शामिल। इंटेलिजेंस रिपोर्ट में सनसनीखेज पर्दाफाश, हादी के अंतिम संस्कार के बाद हो सकती है तख्ता पलट की साजिश। तोशा खाना 2 केस में इमरान खान और बुशरा बीबी को 17 साल की सजा। कोर्ट ने 1 करोड़ का जुर्माना भी लगाया। महंगे गहनों को बेहद कम दाम में खरीदने का है आरोप। पश्चिम बंगाल के दौरे पर पहुंचे पीएम मोदी, ममता सरकार पर बोला हमला। का घुसपैठियों को बचाने के लिए एसआईआर का विरोध। टीएमसी के राज में बंगाल का विकास संभव नहीं। कोडीन कफ सिरप को लेकर अखिलेश यादव का योगी सरकार पर हमला। कहा कोडीन को लेकर महत्वपूर्ण बातें छिपा रही है सरकार। कोडीन भैया, कालीन भैया पर चले बुलडोजर। T20 वर्ल्ड कप के लिए टीम इंडिया का ऐलान। शुभमन गिल को नहीं मिला मौका। सूर्य की कप्तानी में ईशान किशन और रिंकू सिंह की वापसी। 7 फरवरी से विश्व कप का आगाज।